हेलो, कैसे हो? नाबिया आप क्या कर रहे हो? इस्माइल इब्राहिम आप क्या कर रहे हो? हेलो, क्या कर रहे हो? हेलो दाऊद, अस्सलाम वालेकुम। वाह, दाऊद अच्छा बच्चा होती है। अच्छा, गीला हो जाएगा। अभी तो वाटर प्रूफ नहीं है, लेकिन वाटर प्रूफ भी आ जाएगा। हेलो दाऊद, अस्सलाम वालेकुम। हेलो मक्खन टोलू। नो बेबी। हाँ जी मेरी जान। अरे वाह, अरे वाह, बहुत शुक्रिया। बहुत नो जी चिकू बिला। फिर होएगी रात को, फिर होएगी। नो दो नो। दो नो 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 नो, बैड हैबिट ना ना। देखा भैया होगी। चले ओ चले बेटा, ध्यान से अच्छे से खेलो सारे, किसी को चोट ना लगे। सलाम। सबसे ज्यादा किस चीज का मजा आ रहा है आपको? नो डाउट। ओके ठीक है बच्चों, बाय। हेलो बच्चों, कैसे हो? क्या कर रहे हो? वाओ, एंजॉयमेंट कर रहे हो? किसको मजा आ रहा है? वाह जी वाह। बारिश में कोई अच्छी सी बात ही सुना दो। मैं भी आ रहा हूँ। So here we go after enjoying the weather as you see in the video. So decided to take some fine quality dinner. तो जनाब राइसिस का प्रोग्राम बन गया था। यस, जैसा कि आप देख सकते हैं कि उदा फातिमा ने डिमांड भी की थी कि पकौड़ाज होने चाहिए। पकौड़ाज उन्होंने खाए भी, बट उनका जो शूट है वो नहीं हो सका है, क्योंकि पकौड़ाज जो है वो किसी के भी काबूस में नहीं आ सके। सो जनाब इज़ द बीफ पुलाव, यमी यमी यखनी बीफ पुलाव इज़ रेडी एट द होम, विच मेड बाय द I think so that is the made by the Taimam or maybe the Chachi. So these are the two cuties of our families, two cuties babies. खुदा फातमा जनाबिया उमैर, दो क्यूटीज बैठी हुई हैं, मोस्ट एटीट्यूडी बेबीज ऑफ आवर फैमिली, जो कि जनाब खुदा को जनाब बहुत पसंद है। खुदा ने हमें आपसे कहीं डिमांड किया, बट नाबिया को पसंद नहीं है, तो नाबिया रिफ्यूज़ टू टेक दही। नाबिया का वो स्टाइल थोड़ी सी राइस लेके उसको टेस्ट करना और स्वामी कहना गगम है ये वो। सो हियर वी गो, दिस इज़ माई प्लेट, दिस इज़ नाबिया, जो कि जनाब शौक से भी पुलाव खा रही है माशाल्लाह माशाल्लाह। एंड दिस इज़ माशाल्लाह आवर बिग क्यूटी माशाल्लाह अनिया फातिमा, ये मेरी जान, मेरा जिगर, मेरा बेटा मोहम्मद दाऊद, बाबा की जान, मेरा जिगर, मेरी दुनिया, मेरी खुशी, मेरी हंसी, मेरा सब। कैसे हो? So क्या कर रहे हो? हेलो नाबिया। हेलो दा। नो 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 नो। हेलो नाबिया। साइड के जनाब थोड़ा कैसे हो नाबिया? ये सबसे बड़ा अच्छा हेलो दाऊद, आपको जनाब अगर आउटसाइड प्लेस ऐसे मिल जाए ना, स्पेशली डिनर टाइम पे, बच्चे अल्लाह ध्यान से खाना बड़ा अच्छे से हजम करवा देते हैं यार, अखीर कर देते हैं। तो कबिला आप कहाँ जा रहे हो? मेरा शेर बब्बर जो है उसका तो जनाब कोई क्या ही कहने कि जनाब वो तो एक पूरी स्पीड में उसको जहाँ जहाँ मर्जी आप पहुँचते जाएँ, उनको मोहम्मद दाऊद साहब को जो है कंट्रोल करना डिफिकल्ट टास्क फॉर एवरीवन। नाबिया अल्हम्दुलिल्लाह दैट्स अ वेरी गुड टाइम। हेलो बहुत हो गया, आ जाओ दो लाइट में आ जाओ। आई एम वेरी वेरी हैप्पी, थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। मोहम्मद दाऊद बना लो। मोहम्मद दाऊद, मोहम्मद दाऊद, इशल उल्टी पहनता है यार, क्या करें। सारी दुनिया दो, बस सब अंदर चले जाओ चुप करके, बस।